अरे कहाँ गई वो लड़की? आज मुझसे बच के नहीं जा पाएगी। आज मैं उससे तेरी शादी करा कर ही दम लूंगी। अरे हाँ माँ, ये पिछले 6 महीने से उल्लू बना रही है। आज तो मैं उससे शादी करके ही रहूंगा। हे भगवान, मैं यहाँ से भाग लेती हूँ। आज ये दोनों कसाई माँ बेटे मुझे नहीं छोड़ेंगे। अरे कहाँ छुपी मनहूस, जल्दी से बाहर निकल। आज तू हम लोगों से नहीं बच पाएगी। अरे बेटा, ये चुनरी उसी की है। माँ, शायद वह इधर ही आसपास छुपी होगी। हाँ बेटा, तूने सही कहा। चलो जल्दी से ढूंढते हैं। अरे भैया भैया, दरवाजा खोलो, मुझे बचा लो। हे भगवान, अब मैं क्या करूँ? अरे खुल गया दरवाजा। अरे मैडम, तुम कौन हो और मेरी गाड़ी में कैसे आई? अरे भैया प्लीज, मैं तुमसे हाथ जोड़ती हूँ, कुछ मत बोलो, मुझे बचा लो। अरे बहन, तुम बिल्कुल मत घबराओ, मैं हूँ ना। मेरे पीछे सौतेली माँ और उसका बेटा मुझसे शादी करने के लिए पड़े हैं। भैया मैं आपके सामने हाथ जोड़ती हूँ, प्लीज मुझे बचा लो। मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगा। ठीक है भैया, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप दिल के बहुत आने दो, उन्हें मैं देख लूँ।